بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم قابل احترام بھائیو دوستو عزیزو دینی بہنو یہ رمضان کا مبارک مہینہ شروع سے اخیر تک اس کے پل پل میں اللہ کی طرف سے داد و دہیشی اور انعامات ہی کی بارشیں ہیں اللہ ہمیں قدر کی توفیق دے مجھے چند باتیں آپ سے عرض کرنی ہے جو انشاءاللہ سارے سال کام آئیں گی ہر دنیا سے ہر جانے والا پیچھے والوں کو کچھ میراث میں دیتا ہے خلاف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دیا تھا اس میراث کی پوری حفاظت خلفائے راشدین نے صحابہ کرام نے یہاں تک کہ مردوں کے ساتھ عورتیں صحابیات نے بھی اس کی پوری پوری حفاظت کی اس کے بعد پھر مختلف دور آئے پھر امت میں ایک طبقہ وہ ہوا جنہوں نے قرآن کی پوری خدمت کی ایک نے حدیث کی طرف ایک نے تصوف کی طرف اور یہ تینوں چیزیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلے دن کی میراث تھی دعوت سیکھنا سکھانا اور دلوں کی صفائی کا سامان اللہ کا ذکر لیکن زمانے کے گزرنے کے ساتھ انحطاط آتا گیا اور امت تینوں چیزوں سے بالکل کوری اور خالی ہو گئی لیکن اللہ ارحم الراحمین اس کے نبی رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم جتنا اللہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار اور جتنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی امت سے پیار اپنے حبیب کے صدقے امت کی طرف کرم کا ہاتھ بڑھایا اور یہ تینوں دولتیں ایسی سامنے کر دی اللہ اکبر کہ اس کے لیے امت نے علماء نے مشائخ نے صوفیاء نے مختلف راستوں سے جو خدمتیں کی پچھلی صدیوں میں جب یہ کام بالکل ختم ہو گیا قرآن کی خدمت حدیث کی خدمت اور امت بالکل اپنے فرض منصبے کو بھول گئی ہم کیوں آئے ہیں ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں تو غیروں کی طرف تو لوگوں کی طرف سے ایک سوال آیا تھا بھئی ہر مرنے والا پیچھے والوں کو کچھ میراث دیتا ہے تمہارے نبی نے تم کو کیا دیا مسلمانوں کے پاس کوئی جواب نہیں تھا اس لیے کہ حضور کی وہ میراث باقی نہیں تھی لیکن پھر محدثین نے اس کو یاد دلایا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ترکت فیکم امرین ان تمسکتم بهما لن تضلوا ابدا کتاب اللہ و سنت رسولہ او کما قال علیہ السلام گویا اشارہ ہے کہ جیسے ہر جانے والا اپنے پیچھے والوں کے لیے بچوں کے لیے مکان روزگار نوکری دھندا اور بہت ساری چیزیں چھوڑ کے جاتا ہے یہ تو حضور نے پہلے ہی فرمایا نحن معاشر الانبیاء لا نورث دینارا ولا درہما وانما نورث العلم ہماری نبیوں اور پیغمبروں کی پوری جماعت اپنے پیچھے والوں کو دولتوں کا پیسوں دھیلوں کا وارث نہیں بناتے جو کچھ اللہ کے یہاں سے لے کر آتے ہیں اس علم کا وارث بنا کر جاتے ہیں میرے محترم دوستو اور میری پیاری بہنوں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمایا کہ جیسے امت کو آپ سڑک پر چھوڑ کر نہیں جا رہے ہیں جیسے کوئی یتیم بچہ اس کے باپ نے نہ اس کے لیے مکان کا نہ کاروبار کا کوئی انتظام ہی نہ کیا ہو وہ سڑک پر ہوتا ہے اور بیچارہ بھیک مانگتا ہے حضور کے ارشاد سے سمجھ میں آتا ہے تمہیں سڑک پہ چھوڑ کے نہیں جا رہا ہوں کسی کی گود میں بٹھا کے نہیں جا رہا ہوں کسی کا مرہون منت بنا کے نہیں جا رہا ہوں کہ جیو جیسے وہ جلائیں
और मरो वहां जो वहां वो मारे हैं। खबरदार खबरदार, तुम्हारे एक हाथ में कुरान दे के जा रहा हूं और ये कुरान अमली तौर पर एक एक हुक्म इसका हर ताजिर हर काश्कार हर गरीब हर अमीर हर मर्द हर औरत हर बच्चा हर बूढ़ा हर मुसाफिर हर मुकीम हर एक की जिंदगी में ये हुक्म हकीकत के साथ आए और फिर ये ही उम्मत इन हुक्मों को नबी की नियाबत और मीरास में आलम की चार सुमतों में अल्लाह की मखलूक जो अल्लाह का कुंबा है उस कुंबे के एक एक फर्द तक सही पहुंचाए, उसकी मेहनत दूसरे हाथ में दे के जा रहा हूं। जिस मेहनत का नाम नबुव्वत की मेहनत है, जिस मेहनत का नाम पैगंबरों वाली मेहनत है, जिस मेहनत का नाम जहदे रसूल है और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लम की खुसूसियत जितनी मेहनतों और जितनी किताबों के साथ पहले नबियों को भेजा उन सारी को एक साथ हुजूर की जात में जमा कर दिया, उनके साथ जितनी रहमतें जितनी बरकतें जितनी मददें और जितने वादे बड़े बड़े इनामात के वो सारे उसमें जमा कर दिए, मजीद बड़ा वो सारे जैसे आपकी जात में वो जमा कर दिया, जितने उलूम हक्का थे सुहूफ में किताबों में तौरात में इंजील में जबूर में और सुहूफ इब्राहिम में वो सारे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुरान में जमा कर दिए। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को लावारिस छोड़ कर नहीं गए हैं, हर कलमा गो मर्द और औरत के लिए ये दो बड़ी नियामतें हाथ में दे गए हैं। और गारंटी कितनी बड़ी, कंपनियां मशीनें बनाती है तो गारंटी देती हैं 2 साल की 5 साल की 10 साल की मुख्तलिफ की और बाजे के लाइफ टाइम पूरी उम्र की गारंटी, कुर्बान जाए काली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गारंटी कैसी दी, इन तमस्सक तुम भी मां, अगर तुमने ये तय कर लिया तुम खाओगे पियोगे कमाओगे शादियां करोगे बच्चे होंगे गम खुशी सारी चीजें, इंसान हो बशर हो फरिश्ते नहीं हो, ये सारी चीजें तुम्हारे साथ होंगी, लेकिन इन तमाम हालात में अगर तुमने इन दो चीजों को तय कर लिया कि जो भी है अकीदा है तो इबादत है तो मामलात है तो रहना सहना माशरत तो समाज सोसाइटी है तो अखलाक और आदात है शादी ब्याह कमाना खर्च करना जो भी कुछ है, पहले ये मालूम करेंगे अल्लाह का हुक्म क्या है, उस हुक्म के पूरा करने का तरीका हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या है। अगर इन दो चीजों को तुमने तय कर लिया कि हमें कुरानी जिंदगी जीनी है अल्लाह, और ये तो बहुत आसानी से समझ में आने वाली बात है, कोई कंपनी कोई मशीन बनाती है तो वही उसका तरीका भी बताती है, इस पुर्जे को यहां दबाओ इस पुर्जे को यहां उठाओ इसमें यहां हवा भरो यहां पेट्रोल भरो यहां ये कर बताती है, अगर उसके कहे के मुताबिक वो मशीन इस्तेमाल होती है तो फिर मंजिल को पहुंचते हैं और अगर उससे गाफिल हो जाते हैं तो फिर नुकसान होता है बजा फायदे। अल्लाह जल्ल जलालहु अम्मन वालहु ने तने तनहा तने तनहा तने तनहा बिला शिरकत गैरे अपनी कुदरत कामिला से हर हर इंसान को हर मर्द और औरत को मां के पेट में अपनी कुदरत से बनाया। खुद मां को पता नहीं था बच्चे की नाक कब बन रही है पेट कब बन रहा है उसकी आंखें कब बन रही, उस अल्लाह ने अपनी कुदरत से बनाया उसको, मां के पेट की एक मुद्दत दी वहां की पूरी की उसके बाद उसको दुनिया में भेजा और ये सर से पैर तक के सारे आजा ये इस मशीन के आजा है, जैसे मशीनों से अलग अलग चीजें बनती है ऐसे ही नाक के अमल अलग कान के अलग आंखों के अलग जबान के अलग दिलो दिमाग के अलग हाथों पैरों के अलग सारे अमाल बतलाए, ये इंसान अमाल की मशीन है। फिर इसकी हैसियत इतनी ऊंची बताई कि पूरी कायनात के निजाम पर हवाओं पर जमीनों की पैदावार पर समंदरों के मोती मूंगों पर पहाड़ों के अंदर के आसमानी निजाम पर जो सबसे ज्यादा असर पड़ता है
वो इंसान के बदन से निकलने वाले अमलों का। इसलिए अल्लाह जज़ाए खैर दे उलमाए किराम को, उनसे हम बेपरवाह होकर सही जिंदगी जी नहीं सकते। उलमा से बेपरवाह होकर और उनसे पूछे बगैर जिंदगी के किसी शोबे में सही नहीं चल सकते। उन्होंने सारा बतलाया, झूठ का असर कहाँ पड़ता है, सूद का और ब्याज का कहाँ पड़ता है, चोरी का, किसी का हक दबाने का, जुल्म और ज्यादती का, भूखे के खिलाने, प्यासे के पिलाने, नंगे के पहनाने, रास्ता भूले हो का रास्ता बताने, अल्लाह का तारुफ कराने, अल्लाह की मारिफत बताने और अल्लाह कौन है, कितनी बड़ी कुदरत वाला है, उसकी ज़ात और सिफात। जैसे खुद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में सबसे ज्यादा अल्लाह को जानने वाला भी मैं और तुम में सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला भी मैं। हमें हुजूर के इत्तिबा का हुक्म दिया गया कि हमारा सबसे पहला फर्ज हम अल्लाह को पहचानें, हम अल्लाह से डरें। यह माह मुबारक इसी के लिए दिया जिसकी इब्तिदा तकवा से की, और तकवा क्या है, अल्लाह का खौफ इतना पैदा करना कि रमजान के बाद भी 11 महीनों में खाने कमाने पहनने ओढ़ने नमाज रोजे हज ज़कात में अल्लाह के खौफ के साथ चल रहे हों, उसकी नाफरमानी ना हो रहे हों। अलगरज मेरी मोहतरम दीनी बहनों और मेरे भाइयों, अल्लाह ने बहुत बड़ा एहसान किया और उसको अल्लाह ने खुद कहा, लकद मनल्लाहु अलल मोमिनीन, ईमान वालों पर तो अल्लाह ने बहुत बड़ा एहसान किया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजकर कि आपके साथ, आपको तन्हा नहीं भेजा, आप तो खुद ही तशरीफ ले आते तो नूर ही नूर, रहमत ही रहमत, बरकत ही बरकत, लेकिन आप खाली हाथ नहीं, आपको कुरान देकर और ये कुरान जिंदगियों में कैसे आवे, हलाल हराम जायज नाजायज, अल्लाह राजी होंगे अल्लाह नाराज होंगे, कब्र में नूर होगा हशर में क्या होगा, अल्लाह के नबी के नूरानी हाथों जामे कौसर मिलेगा, शफात कैसी मिलेगी, जन्नत के फैसले कैसे होंगे, वो सारा कामिल मुकम्मल नमूना बनाकर और हुजूर जो कुछ लाए थे वो सारा दे गए, आप अपने साथ नहीं ले गए। इसीलिए यूं कहा कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत के हर मर्द औरत बच्चे बूढ़े को सीधा अपना वारिस बनाकर गए हैं और वारिस के जिम्मे है मीरास की हिफाजत भी, निगरानी भी और उसमें तरक्की किसी सोचने भी। आखिरी बात यह अर्ज कर दूं मेरी मोहतरम दीनी बहनों और मेरे भाइयों कि सारे जानते हैं और उलमा इसको खूब कहते हैं और मुहद्दिसीन इसको खूब पढ़ाते हैं कुरान के बारे में, ला इनकति अजाइबहु, कुरान की खूबियां कभी खत्म ही नहीं होती। उलमा ने समझाने के लिए कि ये बहरे बेकिनार है, वो समंदर जिसका कोई किनारा ही नहीं है, जो जितना उसमें गोते लगाएगा, जो जितना उसके अंदर डुबकियां लगाएगा और जिन जिन चीजों की तलाश में, कयामत तक के बराबर आती रहेगी, क्योंकि कुरान बहरे बेकिनार है। हर ईमान वाले मर्द और औरत की रूह वो है जैसे बरसात के जमाने में जगह जगह पानी भर जाता है खड्डों में, और उस खड्डों में पानी होने की वजह से सब मुतमइन होते हैं कि इसमें डूबेंगे नहीं, बच्चे कूदते हैं उछलते हैं छपकारियां मारते हैं एक दूसरे पर पानी फेंकते हैं, मुतमइन है। लेकिन समंदर बहुत दूर है और ये यहाँ है। हाँ, समंदरों से जब कैनाल निकाल जाती है, नहरें निकाली जाती है और रास्ते की तमाम रुकावटों को, वो पहाड़ की हो जमीन की हो बड़ी चट्टानों की हो, जब उसको दूर किया जाता है, अब समंदर का पानी उन घरों में आना शुरू होता है तो अब बच्चे नहीं, बच्चों के अब्बा भी डरते हैं कि कहीं पानी की कोई रौ हमें बहा के न ले जाए। मेरी मोहतरम दीनी बहनों मेरे भाइयों, ये कुरान बहरे बेकिनार, ये रमजान मुबारक का महीना हर एक को अपने नफ्स और अपने शैतान पर पूरा काबू पाते हुए, अल्लाह के दीन की मेहनत करते हुए, जो नफसानी ख्वाहिशात जो शैतानी वसाविस उस सब को दूर करते हुए
सीधे कुरान के समंदर से रابطہ कायम करने और कुरान वाला अकीदा, कुरान वाली इबादत, कुरान वाले मामलात, कुरान वाले अखलाक, कुरान वाली आखिरत, कुरान वाले जन्नत का शौक, कुरान वाली जहन्नम का खौफ, कुरान वाली अल्लाह की रजाए कामिल, जो कुछ कुरान ने दिया है, जो जितना उसमें घुसेगा, अल्लाह जजाए खैर दे हमारे सलफ सालिहीन, हमारे उलमाए किराम, सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अजमईन। किसी ने अजीब बात कहा, अगर अम्मा जान हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास एक मरतबा सहाबा की जमात आई, अम्मा जी जी बेटो हमारे लिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक बयान कीजिए। आपने फरमाया अला ततलून अल कुरान, तुम लोग कुरान नहीं पढ़ते हो? अम्मा जी कुरान तो हम पढ़ती हैं, हम पढ़ते हैं। फरमाया खुलुकुल कुरान, जो कुछ कुरान में है वो सब आपकी जिंदगी में, कोई लम्हा कोई सांस कुरान से हटा हुआ नहीं। इसलिए उलमा ने लिखा जो अल्लाह को पहचानना चाहे वो उसके कलाम को पहचाने, जैसे हम कहते हैं ना कि आदमी उसकी बात से समझा जाता है, अल्लाह के कलाम को समझे, और जो अल्लाह के कलाम को समझना चाहता हो वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझे, उसके लिए पूरी सीरत मुबारका है। जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझना चाहे वो आपके सहाबा को समझे कि आपने 23 साल में नमूना बना करके दिया, महाजिरीन और अंसार और सहाबा और सहाबियात, मर्द भी थे, औरतें भी थी, बच्चे भी थे और हर किस्म के थे, और आम उम्मत के लिए कहा कि जो अल्लाह को, उसके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, सहाबा किराम को, खुलफाए राशिदीन को समझना चाहे वो आपके सहाबा को समझे। इसीलिए सहाबा की सीरत है। जितना तो वो अल्लाह पाक ने हमको इस सदी में एक मरतबा याद आया, बांग्लादेश का इज्तिमा था, बैठे हुए थे हमारे हजरत जी मौलाना इनामुल हसन साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया भाई दोस्तों ये दावत और तबलीग की सादा सा मेहनत, हर आदमी गश करे, 3 दिन लगाए तस्बीह पढ़े, 4 महीने लगाए, 4 दिन और महीने में 3 दिन लगाए, ये वगैरह जितने अमाल हैं, ये अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम है। एक फिर फरमाया अल्लाह की सुन्नत ये है जो उसकी नामत की कदर करता है नामतों को इजाफा करता है, जो नाकदरी करता है अल्लाह को किसी की परवाह नहीं। फरमाया इसका तकाजा, इस नामत की कदरदानी कि जब दावत का जो तकाजा हो, मकामी या बाहर का, पैदल या सवारी, जान से माल से जज्बात से जिससे मुताल्लिक हो, इस पर अपनी जान और माल को झोंक देना ये उसकी कदरदानी है, और अपनी जान चुराना, माल बचाना, बहाने बनाना कि ये उसकी नाकदरी है। अल्लाह मुझे तुम्हें सबको कुरान से और कुरान के जिंदा करने वाली इस दावत की मेहनत से, इस उम्मत के एक एक फर्द को, बिलखुसूस इस साल के इस माह मुबारक में अल्लाह पूरी उम्मत को इससे नवाज दे, और उम्मत की अमली जिंदगी को हक ताला शानहू पूरे आलम के इंसानों के लिए रहबरी का काम बनाए, आलम पूरे में हिदायत और पूरे आलम में अमन की चादर बिछा दे। وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين مانگو دعا اللہ سے اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين إلهنا وإله إبراهيم وإسحاق ويعقوب إله جبريل وميكائيل وإسرافيل اللهم رب النبي محمد صلى الله عليه وسلم نسألك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نسألك يا الله نسألك يا الله يا رحمن يا رحيم ربنا
ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اننا آمنا بما انزلت بنا. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. نسألك يا الله ان تستجيب دعوتنا فاننا مضطرين، وتعصمنا في ديننا فاننا مبتلون، وتنالنا برحمتك فاننا مذنبون، وتنفي عنا الفقر فانا متمسكن. اللهم انا ضعفاء فقب في رضاك ضعفنا، خذ الى الخير بنواصينا، واجعل الاسلام منتهى رضائنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ارحمنا بترك المعاصي ابدا ما ابقيتنا، وارحمنا ان نتكلم ما لا يعنينا، وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، سر کے بالوں سے پیروں کے ناخن تک گناہوں میں اور تیری نافرمانیوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. تو نے جان مال تو اپنی فرما برداری کے لیے دیا تھا، اس دنیا میں بھیجا ہی تھا فرما برداری کے لیے، لیکن ہم نے وہی نہ کی، باقی سب کچھ کیا. اے اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو نے ہر ایک کے لیے نمونہ بنا کر بھیجا تھا، ہم اسی نمونے پر نہ آئے، باقی جتنے تھے سارے نمونے ہم نے پسند کر لیے، اور ہمارے گھر، کاروبار، سماج، سوسائٹی، انفراد، اجتماع. اے اللہ یہ تیری رحمت کا عشرہ، یہ تیری مغفرتوں کا مہینہ، یہ تیرے کرم کا مہینہ، یہ تیرے جہنم کے دروازے بند ہونے کا مہینہ، یہ تیری عطا کا مہینہ، تجھے واسطہ دیتے ہیں. نسألک بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیک، ابراہیم خلیلک، موسیٰ نجیک، ابراہیم خلیلک، موسیٰ نجیک، عیسیٰ روحک و کلمتک، وبکلام موسیٰ و انجیل عیسیٰ و زبور داود و فرقان سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اے اللہ ان ساروں کے تجھے واسطے، اے اللہ امت کو معاف فرما دے، امت کو معاف فرما دے، امت کو معاف فرما دے. اے اللہ تو معافی معاف دے کرے گا، تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں آئے گی، امت تیرے حبیب کی اس کا بیڑا پار ہو جائے گا، اسے ڈوبنے سے، اسے ہلاک ہونے سے، اسے برباد ہونے سے، اسے ذلیل و رسوا ہونے سے بچا دے. اے اللہ اپنی کنف عافیت میں لے لے، اپنی کنف عافیت میں لے لے، اپنی آغوش رحمت میں لے لے، امت کے سوئے نصیبے کو جگا دے، ایک ایک کلمہ کو مرد و عورت کو نمونہ بنا دے، ہماری معاشرت کو پاکیزہ فرما، ہمارے اعمال کو اچھے بنا، ہمارے اخلاق کو اچھا بنا. اے اللہ ہمارے اس ملک پر اور عالم پر، اے اللہ جو تیری ناراضگی سب پر ظاہر ہو رہی ہے، تو ناراض ہے، اے اللہ اس ملک کے بچے بچے کو اے اللہ اپنے حفظ امان میں لے لے، اپنے حفظ امان میں لے لے. تمام آفتوں، بلاؤں، مصیبتوں، ارضی، سماوی، داخلی، خارجی، جنی، انسی سے سب کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ اس عالم عذاب کو دور فرما دے، تجھے تیرے نبی کا واسطہ، تجھے تیرے عرش و کرسی کا واسطہ، تجھے تیرا واسطہ، تجھے تیرا واسطہ، تجھے تیرا واسطہ، تو نبی مکریم، کرم فرما، رحم فرما، کرم فرما، رحم فرما. نفس و شیطان کے حوالے نہ فرما، نفس و شیطان کے حوالے نہ فرما. اے اللہ تو نے دنیا میں بھیجا تھا تجھے راضی کرنے کے لیے، تو راضی ہوتا ہے فرما برداری سے. اے اللہ آج تک کی تمام غلطیوں قصوروں کو معاف فرما دے. اے اللہ ساری مخلوق، تمام مرد و عورت، تمام انسان تو نے ہی تو بنائے ہیں، تیرا کنبہ ہے اور تجھے اس سے محبت ہے. اے اللہ پوری انسانیت پر سے اپنا قہر کو اٹھا لے،
और पूरी इंसानियत को ए अल्लाह अपना रुजू अपनी तरफ रुजू नसीब फरमा दे। ए अल्लाह जो जहां जिस तरह की इनफिरादी इज्तिमाही घरेलू कारोबारी जिस तरह की परेशानी में है उसकी परेशानी को दूर फरमा दे। हलाल पाक रोजगार नसीब फरमा, जुल्म और सितम को खत्म फरमा। ए अल्लाह हर एक को, अल्लाह हमें तो हमारे नबी ने सबक दिया था ईमान तो बनेगा ही नहीं जब तक के हर एक का भला ना चाहो। ए अल्लाह हम तेरी मखलूक पूरी मखलूक के लिए आइंदा क़यामत आने तक आने वालों के लिए अल्लाह भला चाहते हैं, जो उनके हक में भला है हर एक को नसीब फरमा दे, हर एक को नसीब फरमा दे। अल्लाह हमें कुरान से लगाओ नसीब फरमा, कुरान का हक अल्लाह, कुरान पर ईमान, कुरान की सही तजवीद के साथ तिलावत, कुरान का इल्म, कुरानी कुरान पर अमल और कुरानी जिंदगी की दावत, इसके लिए जानो माल और जज्बात अल्लाह सब के लिए कबूल फरमा ले। तेरे जिन बंदे बंदियों ने सबसे बड़ा एहसान तेरा अल्लाह तेरे साथ तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, खुलफाए राशिदीन और बदरीन का, महाजरीन अंसार और सहाबा साहबियात का, अल्लाह अइमा मुज्तहिदीन उलमा और मशाइख, अल्लाह हमारे असलाफ जिनके हाथों हमें ये दौलत मिली है, अल्लाह हमारे तमाम असातिज़ा हमारे मशाइख, अल्लाह हजरत हाजी साहब रहमतुल्लाह अलैह से लेके हजरत नानोतवी, हजरत गंगोही, हजरत थानवी, हजरत शेखुल हिंद साहब, हजरत शेखुल इस्लाम साहब, अल्लाह और मौजूदा तमाम उलमाए हक, अल्लाह इन सब की पूरी पूरी हिफाजत फरमा, इनके एहसानों का दुनिया आखिरत में बेहतर से बेहतर बदला नसीब फरमा। तेरे जिन बंदे बंदियों ने अल्लाह हमारे हक में दुआएं की, हमारी मरहमा के हक में दुआएं की और अल्लाह उसके ताज़ियत के कलिमात कहे, अल्लाह उनके एहसान का दुनिया आखिरत में बदला नसीब फरमा, जाने वालों की मगफिरत फरमा, करवट करवट चैन नसीब फरमा, वहाँ की तमाम बहारें नसीब फरमा, जो कुछ तो अपने सालिहीन को दिया करता है और अपनी नेक बंदियों को दिया करता है, हमें हमारी बहनों को, हमारी बीवी बच्चों को, हमारे भाई बहनों को, अजीज़ अक़ारिब दोस्त अहबाब को, हज़रत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी उम्मत को मरहमत फरमा दे। ए अल्लाह परेशान हालों की परेशानी को दूर फरमा, मुसीबत जदों की मुसीबतों को ख़त्म फरमा, मकजूम के कर्जों के अदा होने की गैब से सूरतें पैदा फरमा, जो माँ बाप अपनी औलाद की तालीम और तरबियत और अखलाक के लिए फिक्रमंद हैं, उनकी शादियाँ उनके जोड़ों के लिए, लड़के लड़कियों के लिए, ए अल्लाह उन्हें अच्छे सालेह जोड़े भी नसीब फरमा, उन्हें दीन सीखने का शौक और दीन सिखा दे। ए अल्लाह जो भी औलाद है उनको औलाद सालेह नसीब फरमा। ए अल्लाह जिनको तू दे ए अल्लाह नेक सालेह अदीन के दाई अच्छे खास नसीब फरमा। ए अल्लाह जितने कुरान इस माह मुबारक में और अभी तक तेरे जिस बंदे बंदी ने जो नेकी की है, कुरान पढ़ने वालों के कुरान को कबूल फरमा, तस्बीह पढ़ने वालों, सूरह इखलास पढ़ने वाले और जिस लाइन की अल्लाह जो तिलावत हुई है उसको कबूल फरमा ले, उस सब को पूरे आलम में हिदायत की चादर और अमन की चादर बिछने का जरिया फरमा दे। अल्लाह इस मुल्क को मामून महफूज फरमा दे, अल्लाह इसकी हर चीज़ को मामून महफूज फरमा दे, हर तरह के गलत को, हर तरह के जुल्म और ज़्यादती को ख़त्म फरमा दे। ए अल्लाह तेरे जिन बंदे बंदियों ने दुआओं के लिए कहा है उनकी जायज मुरादों को पूरा फरमा दे, हम में से हर एक को ए अल्लाह अपने मरने के बाद की जिंदगी का फिक्र नसीब फरमा, उसकी अमली तैयारी की तौफीक नसीब फरमा, जब तक दुनिया में रखे ईमान की सलामती, ईमान में कमाल, ईमान सिफात और रज़ाई से पाकी के साथ और उसकी दावत के साथ अल्लाह दुनिया में रहना मुकद्दर फरमा दे। जब तेरे पास आने का वक्त हो ए अल्लाह सकरात में मदद फरमा, सकरात आसान फरमा, कबर को जन्नत की कैरी बना, वहाँ के सवालों के जवाब को आसान फरमा, पुल सिराज से गुजरना ए अल्लाह, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूरानी हाथों जामे कौसर, नामा अमाल सीधे हाथ में, ए अल्लाह खुशी खुशी परवाने लेकर तेरे पास तेरे दरबार में हाजिर हो रहे हों, तू हमसे मिल रहा हो, हम तुझे देख रहे हों, हम तुझसे कुरान सुन रहे हों, तू हमसे राजी हो रहा हो, ए अल्लाह
ऐसा राजी कि कभी नाराज न हो। अल्लाह अपनी रजाए कामिल नसीब फरमा, अपनी रजाए कामिल नसीब फरमा। दीन की जो मेहनत जिस शक्ल में तसनीफ तालीम तदरीस, अल्लाह खानकाहों की मदरसों की मकातिब की, अल्लाह मसाजिद की हर शश जहद से पूरी हिफाजत फरमा। अल्लाह अल्लाह ये सारी मखलूक तेरा कुंबा है, इस कुंबे पर रहम फरमा दे, ऐसे मुसीबतों से निकाल दे अल्लाह जो जहाँ अटके हुए हैं, जिनके रास्ते रुके हुए हैं उनके रास्ते आफियत के साथ खोल दे। कहीं किसी के मासूम बच्चे, किसी के माँ बाप, अल्लाह कौन कहा, तू तो सब कुछ जानता है, अल्लाह हर एक के लिए आसानियाँ पैदा फरमा दे। जिनको तूने तंदुरुस्ती दे रखी है, सेहत दे रखी है, नेमतें दे रखी है, उसकी पूरी पूरी कदर करने के तौफीक नसीब फरमा। हमें मांगना नहीं आता, तू खूब जानता है हमारी ज़रूरतों को, ऐ अल्लाह हमारी हर जायज़ ज़रूरत को आफियत के साथ पूरा फरमा दे। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैर की लाइन से जो कुछ तुझसे मांगा है, हमें हमारे बच्चों को, घर वालों को, उम्मत के एक एक फर्द को, अल्लाह हमारे भाई बहन बीवी बच्चे अजीज अकारिब दोस्त अहबाब और उम्मत के एक एक बच्चों को मरहमत फरमा दे। जिन मुसीबतों आफतों बलाओं से आपने पनाह चाही है, उससे हम सबको अपनी हिफाजत में ले ले। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الله आप हमसे राजी हो जाइए, आप हमसे राजी हो जाइए, आप हमसे राजी हो जाइए। बहुत नाराज किया है, बहुत नाक रगड़ कर हाथ फैला कर माफी मांगती है। सबसे बड़ी दौलत आपकी रजा है। ऐ अल्लाह इस रमजान की जो खुसूसियात है, कुरान की जो खुसूसियात है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सब की जो जिंदगी है, हम में से हर एक को भरपूर नसीब फरमा दे। मजलूमीन की हिमायत फरमा, जालिमीन को सच्ची तौबा नसीब फरमा। जिनका वजूद तेरी मखलूक के लिए अजाब है, तू उनको जानता है, देखता है, तू ही उनसे निमट ले। हासिदीन मुआनिदीन मुखालिफीन साहिरन साहिरात अल्लाह जो जहां हो अल्लाह उनसे तू निमट ले। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाह तूने कहा कि बंदा जैसा गुमान करता है वैसा मामला करता हूँ, आज का तो हमारा गुमान तेरे साथ तो हमेशा के लिए वही है और आज भी है कि तूने सारी सुन ली और सारी कबूल कर ली। ए अल्लाह हमें खाली हाथ खाली गोद वापस न फरमा। वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिही व असहाबिही अजमईन। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून। ए अल्लाह हमारे साथियों को, दोस्तों को, हमारे सरपरस्तों को, ए अल्लाह हमारे बुजुर्गों को, अल्लाह उनके उम्रों में बरकत नसीब फरमा। ए अल्लाह मशवरे मस्जिदें घरों में आमाल को जिंदा फरमा दे, दावत की मेहनत को अपने पेश रो ए हबीब।